होता है ड्रेन वाला, वो यूज़ किया था, तो उससे भी आप कर सकते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो वैसे तो ये बैटरीज़ इनका होता है कि ये ड्राई हैं, लेकिन इसके ऊपर एक स्ट्रिप लगी होती है और उसके नीचे ये छोटे-छोटे ढक्कन आपको नज़र आ रहे होंगे, जो मैंने खोल के रखे हैं, ये लगे होते हैं। तो यहाँ से आप ओपन करके इसके अंदर ये पानी अगर डाल दें, तो ज़्यादातर ये होता है कि ये बैकअप देना शुरू कर देती हैं बैटरियाँ। ये देखें, ये लाइट ऑन होना शुरू हो गई है इस पे। तो तकरीबन 80% चांस होता है कि ये दोबारा से एक्टिव हो जाती हैं और आपका फिर मज़ीद काफ़ी ऐसा ये निकाल सकती हैं जो ख़राब हो जाती हैं बैटरियाँ। तो इस तरह आप उनको दोबारा रीयूज़